الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين. پیس ٹی وی کے قابل قدر صاحب نظر پازوق ناصرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس نشست میں ہم ایک اہم سماجی مسئلے پر گفتگو کریں گے. وہ مسئلہ ہے بے پردگی اور بے حیائی کا. شیطان ہمیشہ سے سرگرم عمل رہا ہے. اس نے آدم و حوا کو بھی جنت میں چین سے رہنے نہیں دیا. اللہ تعالیٰ نے انسان کو زمین کے لیے پیدا کیا، جنت کے لیے نہیں پیدا کیا تھا. لیکن زمین پر بھیجنے سے پہلے اللہ کے احکام کی نافرمانی کا کیا انجام ہوتا ہے، اس کے بارے میں ایک سبق دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد، حضرت حوا کو پیدا کرنے کے بعد کہا کہ دیکھو فلاں درخت، اس درخت کے قریب نہ جانا. اس درخت کے اندر، اس کے پھل کے اندر کوئی ویسی بنیادی خرابی نہیں تھی، لیکن بتانے کے لیے کہ میری نافرمانی کا انجام کیا ہوتا ہے. آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام جنت میں آرام و سکون کے ساتھ رہتے تھے، گھومتے پھرتے تھے، اس کی ساری چیزوں سے استفادہ کرتے رہتے تھے. انہیں محنت کرنے کی ضرورت بھی نہیں تھی، جو چاہو کھاؤ بفراغت، یہ کہا گیا تھا ان سے. لیکن شیطان آیا، شیطان نے بہکایا، کہا اللہ نے جس درخت کے پھل کو کھانے سے منع کیا ہے تو بہت ہی شاندار اور خوبیوں والا درخت ہے. وہ درخت خلود کا ہے، ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہو گے، کبھی موت نہیں آئے گی. تو جا کر درخت کا پھل کھا لیا. درخت کا جیسے پھل کھانا تھا، ان کے کپڑے ان کے بدن سے اتر گئے دونوں کے. چونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر شرم و حیا کا فطری جذبہ دیا ہے، فوراً وہ جنت کے پتوں سے اپنے جسم کو چھپانے لگے. اس سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ شرم کا جذبہ فطری ہے، نیچرل ہے. جانوروں کے اندر شرم کا جذبہ نہیں ہوتا ہے، جانور ننگے پھرتے رہتے ہیں، کتے ہیں، بلیاں ہیں، بیل ہیں، گائے ہیں، شیر ہیں، فلاں ہیں، مختلف جانور ہیں، شرم کا جذبہ ہی نہیں ہوتا ان کے اندر. لیکن انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو عظمت عطا فرمائی ہے، اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے، انسان سمجھتا ہے کہ مجھے اپنے بدن کے کچھ حصوں کو دوسروں سے چھپانا چاہیے. شیطان نے وہاں پہلے جوڑے کو، آدم و حوا کو، بے پردگی کے فتنے میں مبتلا کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ اس فتنے کا شکار نہیں ہوئے. انہوں نے فوراً، انہیں احساس ہوا اور وہ اپنے بدن کے قابل شرم حصوں کو چھپانے لگے. لیکن خاص طور سے مغربی تہذیب نے یہ فلسفہ گھڑا کہ کپڑے پہننا بہت ضروری نہیں ہے. ننگوں کے کلب ہوتے ہیں وہاں، نیوڈ کلبس، یا تفریح گاہوں میں، سمندروں کے کنارے، ساحلوں پر ننگے دھڑنگے لوگ پھرتے رہتے ہیں. کبھی کبھی کسی کھیل کے میدان میں، کسی پبلک فیسٹیول کے موقع پر کوئی آدمی اچانک اپنے سارے کپڑے نکال کر پھینک کر بھاگنے لگتا ہے. یہ عجیب الٹی کھوپڑی کی بات ہے، عجیب شیطانی بات. اپنے آپ کو مہذب سویلائز کہنے والے لوگ اس طرح کی حرکتیں کریں. اور بھی اس فتنے کے کئی پہلو ہیں، اس بے پردگی اور بے حیائی کے فتنے کے. مثلاً مغرب میں تصور ہے مرد کو جینٹل مین بننے کے لیے سوٹڈ بوٹڈ ہونا چاہیے، پورے اسے فل لینتھ کی پینٹ پہننی چاہیے، پورے اپنے بدن کو چھپانا چاہیے، گلا تھوڑا سا کھلا ہے تو ایک ٹائی بھی باندھ لینی چاہیے، اور ضرورت پڑے تو سر پہ کھیٹ بھی رکھ لینی چاہیے. بالکل سوٹڈ بوٹڈ، پرفیکٹ جینٹل مین. لیکن عورتوں کے بارے میں مغربی تہذیب نے شیطان کی پڑھائی ہوئی پٹی کی وجہ سے، شیطان کے اثرات کے تحت یہ فلسفہ گھڑا کہ عورت کو تو کم سے کم کپڑے پہننا چاہیے. عورت اپنے پیروں کو دکھائے، عورت اپنے باہوں کو جتنا زیادہ ہو سکے ننگا رکھے، کھلا رکھے، عورت کا نیک لائن بھی جو ہے بہت نیچے تک ہو. عجیب بات، حالانکہ عورتوں کے اندر شرم و حیا کا جذبہ مردوں کے مقابلے میں فطری طور پہ زیادہ ہوتا ہے. لیکن برا ہو اس مغربی تہذیب کا، اس مادہ پرستی کا، میٹرلزم کا،
और इस जालिमाना निजाम का जिसमें मर्द चाहता है कि औरत कम से कम कपड़े पहने या नंगी रहे तो और अच्छा है, और हर वक्त अपनी आंखें वो उसके हुस्न से सेंकता रहे, लुत्फंदोज होता रहे, उसको नचाता रहे, उसके जेरजा में अंदरूनी कपड़ों तक का भी इश्तिहार देता रहे। ये कैसा जज्बा है? जिंस का जज्बा सेक्स का एक फितरी जज्बा है, लेकिन उसको उसके हदूद के अंदर रहना चाहिए। उसको अगर आप आम कर दें और हर वक्त आदमी उसी फेर में पड़ा रहे तो दुनिया में बड़ी गड़बड़ होती है। चुनांचे आज मगरिब में हम देख रहे हैं औरतों की कितनी बुरी हालत है वहाँ पर। कितनी औरतें प्रेसिडेंट बनी हैं, कितनी औरतें प्राइम मिनिस्टर बनी हैं, कितनी औरतें जजेस बनी हैं, कितनी औरतें साइंसदान बनी हैं, उंगलियों पर गिन सकते हैं आप उनको। लेकिन औरत का काम क्या है? नाचना है, गाना है, अपनी अदाएं दिखाना है, नखरे दिखाना है। हर एडवर्टाइजमेंट में औरत का इस्तेमाल हो रहा है और उसे कम से कम कपड़ों में पेश किया जा रहा है। यहाँ तक के कपड़ों के, गारमेंट्स के, टेक्सटाइल्स के जो इश्तहारात आते हैं, कपड़ा तो इंसान के बदन को छुपाने के लिए और इंसान के अंदर खूबसूरती, हुस्न, शायस्तगी पैदा करने के लिए है। कपड़ों के इश्तहारात तक में आप देखते हैं कि आधी नंगी औरतें दिखाई जाती हैं, नीम बरहना, हाफ नेकेड। ये अजीब कैसी ट्रेजेडी है, कैसी उल्टी बात है, कैसा तजाद है। गेम्स होते हैं, कहीं कॉमनवेल्थ गेम्स होते हैं, कहीं एशियन गेम्स होते हैं, कहीं ओलंपिक गेम्स होते हैं, उनमें भी आप देखिए, उसमें भी औरतों का इस्तेहसाल, एक्सप्लॉयटेशन होता है। मसलन औरतें दौड़ती हैं, मर्द दौड़ते हैं। मर्द का जो निकर होता है ज़रा बड़ा ही होता है, औरत का वो छोटा होता है। ऐसा क्यों है साहब, समझ में नहीं आती ये बात। औरत को तो अपने बदन को ज़्यादा छुपा के रहना चाहिए, अल्लाह ने उसको खूबसूरत बनाया है, हसीन बनाया है और बापर्दा रहने का उसको हुक्म दिया गया है। इसी तरीके से औरतों का इस्तेहसाल ये भी होता है जब वो कूदती हैं, उछलती हैं, फांदती हैं, पोल वॉल्ट वगैरह में करती हैं, ऐसे जाविये से, ऐसे एंगल से उनकी तस्वीर ली जाती है जिससे उनकी हया, उनकी शर्म मुतासिर हो। कितनी शर्म की बात है ये। मजबूर किया जाता है औरतों को कि तुम्हें इतने कम कपड़े पहनने पड़ेंगे, तुम्हें कम से कम कपड़ों में ही ये काम करना होगा स्पोर्ट्स के सिलसिले में। हालांकि पूरे कपड़े पहनकर भी स्पोर्ट्स में आप हिस्सा ले सकते हैं। मसलन क्रिकेट का खेल है, देखिए बहुत पॉपुलर खेल है, इंग्लैंड से चला और बहुत सारे ममालिक में पॉपुलर हो गया। हिंदुस्तान बहुत बड़ा क्रिकेटिंग कंट्री है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, जहाँ जहाँ अंग्रेज़ों की हुकूमत रही है, वेस्ट इंडीज़ है, ऑस्ट्रेलिया है, इन सब जगहों पर आप देखते हैं कि क्रिकेट बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, फुटबॉल से ज़्यादा पॉपुलर है। क्रिकेट में आप देखते हैं कि पूरा फुल लेंथ का पैंट होता है, वाइट कपड़े होते हैं, टोपी भी होती है, अब तो हेलमेट्स वगैरह आ गए हैं, बिल्कुल पूरे तौर से आदमी शरीफाना तरीके से खेल खेलता है। सवाल ये है कि एक मर्द या एक औरत ज़्यादा लिबास पहनने से शायस्ता, जेंटलमैन और अच्छा लगता है या कम पहनने से? तो ये औरतों का इस्तेहसाल, एक्सप्लॉयटेशन है। उनको एक सेक्सुअल टॉय के तौर पर पेश किया जाए, उनको एक प्ले थिंग के तौर पर, खिलौने के तौर पर पेश किया जाए। और समझ में नहीं आती बात, औरतें इस गलत तस्वीर का शिकार क्यों होती हैं? मर्द नचवाना चाहता है वो नाचते हैं, मर्द चाहता है कि कम कपड़े पहने वो कम कपड़े पहनती हैं। क्या औरतों को अकल नहीं है? क्या औरतों के आंखों पे पट्टी बन गई है? बड़े बड़े काम जो हैं वो तो उनसे नहीं लिए जाते हैं। इक्का दुक्का प्राइम मिनिस्टर, इक्का दुक्का हेड ऑफ द स्टेट, इक्का दुक्का जजेस, इक्का दुक्का कहीं कहीं कुछ साइंस के मैदान में कुछ खवातीन, लेकिन नाचने में, गाने में, उछलने में, कूदने में, भाव और नखरे दिखाने में औरतों को आगे आगे बढ़ाया जा रहा है। तो ये दरअसल शैतानी निज़ाम जो इंसान को अल्लाह से गाफिल करने के लिए, इंसान के जो बुनियादी इंसानियत के तकाजे हैं उनसे गाफिल करने के लिए, उसको आयशो इशरत में मुब्तला करने के लिए, हर वक्त उसके सामने बुराइयों को लाने के लिए, जिनसी जज्बात को उसके ऊपर तारी कर देने के लिए ये तरीके अख्तियार किए जाते हैं। औरतों को इससे बहुत नुकसान हो रहा है। औरतें तरक्की नहीं कर पाती, औरतें अपने नेचुरल फंक्शंस अदा नहीं कर पाती, औरत का इस्तेहसाल, एक्सप्लॉयटेशन मुसलसल मर्द करता रहता है, तो बहुत बड़ा फितना है। अब एशियन कंट्रीज़ में, हिंदुस्तान मसलन एक ऐसा मुल्क है, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश वगैरह ईस्टर्न कंट्रीज़ में कुछ तौर तरीक़े हैं, शरीफाना लिबास है, पूरे बदन को ढांकने का लिबास है,
औरतें जो हैं सर को भी छुपाती हैं, लेकिन मगरबी तहजीब का ऐसा हमारे यहाँ असर आ रहा है कि हमारे यहाँ भी बेहयाई और बेपर्दगी बढ़ती जा रही है। आज से 60-70 साल पहले किसी औरत को आप इस तरीके से बेपर्दा घूमते हुए नहीं देख सकते थे। उसके बाद ये हमारे यहाँ ये चीज़ें हुई कि औरतें जो हैं वो दुपट्टों से बेनियाज होने लगीं। अब हर जगह एक दावत आम है, एक नज़ारे हो रहे हैं, इसकी वजह से गड़बड़े हो रही हैं, यू टीजिंग, औरतों को छेड़ने के वाकयात हो रहे हैं, सेक्सुअल हरासमेंट हो रहा है, स्कूलों में हो रहा है, कॉलेजेस में हो रहा है, सड़कों पे हो रहा है, सिनेमा घरों में हो रहा है, यहाँ तक कि वर्क प्लेस में भी हो रहा है। ये बड़ी ही ख़तरनाक सूरत हाल है और आपकी और हमारी जिम्मेदारी है, ख़ासकर हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इस तरह के मुल्कों में, ईस्टर्न कंट्रीज़ में रहने वाले लोगों की ये ज़िम्मेदारी है कि हम इस ट्रेंड को रिवर्स करने की कोशिश करें। यहाँ पर हम चंद लम्हात के लिए एक वक्फ़ा लेंगे, उसके बाद फिर दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे और इस मौजू पर मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। इंसानों के साथ अच्छे अखलाक के साथ पेश आना, उनके दुख दर्द में शरीक होना। मौलाना एजाज असलम, अगर बुराई सरजद हो गई तो उसके बाद भलाई करो। हर मकाम पर पूरी की पूरी जिंदगी अल्लाह ताला के खौफ से आरास्ता हो। क्या हैं वो तदबीरें जो करती हैं इंसानी जिंदगी को संवारने का काम? तदब्बुरे इस्लाम हर बुध शाम 6 बजे और दोबारा रात 12:30 बजे इंडिया में पीस टीवी उर्दू पर। Courage it takes to stand up for what you believe in. Courage it takes to be true and righteous. Courage it takes to dare and answer. Your questions, be they social, political, economic, educational, or religious. To get clear and convincing answers, test your courage and question me in Dare to Ask. Dare to Ask. Agla program, Peace TV Urdu par. काबिले एहतराम नाजरीन, दोबारा आपका इस्तकबाल है उसी मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए जो हमारे समाज का एक बहुत ही अहम, बुनियादी और सुलगता हुआ मसला है, औरत की इज्जत और एहतराम का, समाज में शराफत और इंसानियत को बरकरार रखने का, बेहयाई और बेपर्दगी से समाज को बचाने का। जैसे मैंने आपकी खिदमत में तफसीलात अर्ज की कि मशरिकी मुल्कों में भी अब ये वबा आम होती जा रही है और इसका ज़्यादा नुकसान औरतों को ही हो रहा है। एक ज़माने में किसी औरत के बेपर्दा होने का, बेहयाई तो दूर की बात है, बेपर्दा होने का भी तसव्वुर नहीं था, लेकिन अब बेपर्दगी आगे बढ़कर बेहयाई की हदूद में दाखिल होती जा रही है। फैशन के नाम पर फैशन शोज़ होते हैं, फैशन शोज़ ज़्यादातर कपड़ों के होते हैं, ज़ेवरात वगैरह के तो कम होते हैं। हर आदमी के लिए अल्लाह ताला ने
لباس کو ضروری قرار دیا ہے, اس میں بھی بے حیائی پروموٹ کی جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے, اے لوگو ہم نے تمہارے لیے لباس نازل کیا. نازل کرنے کا مطلب کوئی آسمان سے ایک شرٹ اور شلوار اور کرتا آ گیا, یہ مطلب نہیں. یعنی ہم نے اس کو تمہاری فطرت میں نازل کیا. انسان خوبصورت نظر آتا ہے جب وہ لباس پہنتا ہے, لباس کی تراش خراش, لباس پہ جو ڈیزائننگ ہوتی ہے یا لباس پہ جو نقش و نگار بنائے جاتے ہیں, اس کے مختلف رنگ ہوتے ہیں, رنگوں کا امتزاج ہوتا ہے, ان کا ایک کمبینیشن ہوتا ہے, کہیں کانٹراسٹ سے کام لیا جاتا ہے, ان سب سے انسان کی خوبصورتی میں, اس کی وجاہت میں, اس کی ڈگنیٹی میں اضافہ ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اس کو یوں بیان کرتا ہے کہ اے انسانوں ہم نے تم پر لباس نازل کیا ہے. یہ بھی فرماتا ہے کہ سب سے اچھا لباس تقویٰ کا لباس. اچھا لباس کون سا ہے؟ جس میں خدا کی پسند و ناپسندیدگی کا لحاظ رکھا گیا ہو. یہ بھی فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ جب تم عبادت کے لیے جاؤ تو اپنے لباس کے ساتھ, اپنی زیب و زینت کے ساتھ جاؤ. یہ بھی فرمایا کہ شیطان اس کے چیلے چانٹے تمہیں وہاں سے دیکھتے رہتے ہیں, مختلف زاویوں سے دیکھتے رہتے ہیں. اسی لیے اپنے جسم کے قابل شرم حصوں سطر کی حفاظت کرو, اس کو ننگا مت کرو. اور اس معاملے میں اسلام نے ایک بہت ہی اونچے احکام ہم کو دیے ہیں. مثلا مردوں کے لیے بھی کہا گیا ہے کہ مرد کو بھی کسی بھی حالت میں اپنے ناف کے نیچے سے لے کر اپنے گھٹنے کے نیچے تک لازماً, چاہے تیر رہا ہو, کھیل رہا ہو, کچھ کر رہا ہو, لازماً سے چھپا کے رکھنا چاہیے. یہ بھی آپ نے فرمایا کہ تمہیں خدا سے شرم کرنی چاہیے, تمہارا خدا تمہیں دیکھ رہا ہے. فرشتوں کے بارے میں بتایا گیا کہ فرشتوں کا بھی احترام کرنا چاہیے, وہ قابل احترام مخلوق ہیں, کرامن کاتبین ہیں, تمہارا حساب کتاب لکھ رہے ہیں. اور بتایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور آپ کے علاوہ کون یہ خبر دے سکتا ہے, اللہ کے محترم فرشتے تمہارے ساتھ رہتے ہیں. لہذا بتایا کہ جب تم لیٹرن میں جاتے ہو اس وقت تم سے الگ ہو جاتے ہیں, ایک انسان کی مجبوری ہے. اسی طریقے سے ایک شوہر اور بیوی کا تعلق ہوتا ہے, اس وقت الگ ہو جاتے ہیں. اس میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو تعلیم دی کہ اس میں بھی آدمی بالکل برہنہ نہیں ہو جائے, ننگا نہیں ہو جائے, وہاں بھی آدمی بے لباسی نہیں اختیار کرے. اسی طرح آپ نے ارشاد فرمایا کسی آدمی کی ران پہ نظر مت ڈالو. یہ بھی آپ نے فرمایا کہ ایک آدمی لیٹرن گیا ہوا ہے, برہنگی کی حالت میں ہے, اس وقت کسی سے بات نہیں کرے, خاموش رہے, اس کی آواز کسی کو نہیں آنی چاہیے. کہیں کہیں ہم اکثر جگہوں پہ دیکھتے ہیں, مسجدوں میں بھی دیکھتے ہیں کہ پیشاب خانے ہیں. آج کل بہت زیادہ پاپولیشن بڑھ گیا ہے اور جگہ نہیں ہے شہروں میں. پیشاب خانہ بھی صحیح اسلامی تہذیب یہ ہے کہ پیچھے سے بند ہونا چاہیے. ایک آدمی پیشاب کر رہا ہے, پیچھے سے بھی نہیں دیکھنا چاہیے اس کو. جب وہ ظاہر ہے اس پورا لباس تو نہیں نکل گیا اس کا. تو یہ تہذیب سلیقہ اسلام نے ہم کو سکھایا ہے. تو کتنا اونچا تصور دیا ہے پاکی صفائی کا, کتنا اونچا تصور دیا ہے شرافت کا, نجابت کا, انسانیت کا اور شائستگی کا اسلام نے. ظاہر ہے کہ اسلام اس بات کو برداشت نہیں کر سکتا کہ عورتیں بے پردگی کا شکار ہوں. قرآن شریف کو آپ دیکھیے, سورہ نور ہمارے سامنے آتی, سورہ احزاب ہمارے سامنے آتی, اس میں بتایا گیا کہ مردوں سے کہا گیا کہ وہ اپنی نگاہوں کو ذرا جھکا کے رکھیں, بچا کے رکھیں اور اپنی شرم و حیا کی حفاظت کریں. عورتوں سے بھی یہ بات کہی گئی, عورتیں بھی اپنی نظروں کو غیر ضروری ادھر ادھر نہیں دوڑائیں, چھپا کے اور بچا کے رکھیں. غز بسر کا لفظ استعمال ہوا ہے. اور اپنی شرم و حیا کی حفاظت کریں, ہر طرح کی بےہودگی سے, گندگی سے, بے حیائی سے بچنا چاہیے. اور یہ بھی فرمایا کہ شیطان کے تیروں میں سب سے پہلا تیر نگاہ کا تیر ہوتا ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, پوچھا گیا کہ کسی اجنبی عورت پر نگاہ پڑ جائے تو کیا کریں؟ آپ نے کہا کہ اسے جھکا لو, گھورو نہیں اس کو. ایک بار آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا, اے علی, کسی اجنبی عورت پر اگر تیری ایک نگاہ پڑ گئی تو پہلی نگاہ تو معاف ہے, لیکن دوبارہ خبردار اس پہ نگاہ نہ ڈالنا. یہ تیری نہیں شیطان کی نگاہ ہوگی, اس میں شیطانی جذبات آ کے مل جائیں گے. اور آج کیا حال ہے, آج دنیا کا کیا حال ہو گیا ہے؟ نظر بازیاں ہو رہی ہیں, بلکہ ہمیں فلموں میں, سیریلز میں کس بات کی ہمیں ٹریننگ دی جاتی ہے؟ گھورو عورتوں کو, دیکھو انہیں, لطف اٹھاؤ, اپنی آنکھیں سینکو. ہمارے اخبارات,
कैसे कैसे गंदी चीजें आ रही, हमारे नेशनल सतह के अखबारात, बल्कि अखबारात का जो सिटी एडिशन होता है वो इस तरह की गंदी चीजों के लिए, फिल्मों के लिए, बेहियाई के लिए, ऐसी खराब चीजों के लिए वो मखसूस कर दिया गया है। नतीजा क्या हो रहा है, हर वक्त ट्रेनिंग दी जा रही है कि भाई तुम जो औरत जहां नजर आए उसे देखो, उसे घूरो और फिर जरा और कुछ आगे बढ़ो। ये कितनी बुरी चीज। चुनांचे जो सर्वे होते हैं हिंदुस्तान में, उन सर्वेस के जरिए से हमको मालूम होता है कि औरतें कहती हैं कि हम हैरास्ट महसूस करते हैं वर्क प्लेस पर, काम की जगहों पर, ऑफिसों में हमारा हरासमेंट होता रहता है। हमारे बॉसेस वो ये चाहते हैं कि हम उनके मुख्तलिफ किस्म के फेवर्स उन्हें दें। एक बहुत बड़ा मुल्क है, उस बड़े मुल्क में तो वहाँ के प्रेसिडेंट तक ने अपने एक उसके यहाँ काम करने वाली औरत की उसने इज्जत लूटी। कितनी शर्म की बात, कोई औरत प्रोटेक्टेड नहीं है। जिंसी जज्बात पर अगर सही तरीके से काबू नहीं पाया गया और खुल खेलने का मौका दिया गया तो फिर ये खराबियां और बढ़ती चली जाएंगी। हिंदुस्तान में भी ये चीज़ हो रही है, ईस्टर्न कंट्रीज़ में भी ये चीज़ हो रही है। लिहाजा वो शैतान के तीरों में से जो पहला तीर है, नज़र का तीर, उस पर काबू हमें पाना चाहिए। सबसे पहली नसीहत अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में यही की। फिर औरतों के लिए कुछ एडिशनल अहकाम कुरान मजीद में दिए गए हैं। मसलन उनसे कहा गया कि तुम वक़ार के साथ, डिग्निटी के साथ घरों में बैठो। हाँ, ज़रूरत कोई काम हो, तालीम हासिल करना है, कोई पेशा है, कोई मुलाजिमत है, कोई और चीज़ है, जरूर से जा सकती हो, लेकिन तुम्हारा दायरे का जहाँ तक हो सके घर तक ही महदूद रहना चाहिए। और ये फरमाया गया कि जाहिलियत के ज़माने में इस्लाम के आने से पहले जिस तरह की तुम सज धज दिखाती फिरती थी वो तरीक़ा मत अख्तियार करो। ये कहा गया कि अगर तुमने कुछ बजने वाले जेवर पहन रखे हैं तो पैरों को मारते हुए मत चलो ताकि लोग तुम्हारी तरफ मुतवज्जे हो जाएं। ये कुरान शरीफ में बातें आईं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में बताया कि औरत इस तरह का इतर लगाकर बाहर नहीं जाए कि उसकी खुशबू दूसरों तक जाए और लोग उसकी तरफ मुतवज्जे हों। फिर आप कुरान शरीफ में ये भी देखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों से कहा गया कि अगर तुम्हें किसी शख्स से कुछ बात करनी हो, कोई चीज़ मांगनी हो तो पर्दे के पीछे से काम करो, सामने आके मत करो। और कहा गया वहाँ पर कि तुम्हारे और उनके दिलों को पाकीजगी पर बरकरार रखने के लिए तरीक़ा अच्छा है। कोई सोच सकता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ, उनके दिलों में कोई गलत ख्याल आ सकता है, या कोई मर्द हुजूर की बीवियों के बारे में कोई गलत ख्याल कर सकता है? लेकिन वहाँ भी कहा गया तुम्हारे दिलों के तस्किए के लिए, पाकीजगी के लिए ये सही तरीक़ा है। एक और बात कुरान मजीद में इरशाद फरमाई गई कि ऐ नबी, अपनी बेटियों को, अपनी बीवियों को और ईमान रखने वाली औरतों को बता दीजिए कि जब वो घरों से बाहर जाएं तो अपने पल्लू लटका लिया करें, उनका जो लिबास है डिग्निफाइड हो और उनकी खूबसूरती लोगों को नज़र नहीं आए। फरमाया गया कि इससे इस बात की उम्मीद है कि वो पहचान ली जाएंगी कि शरीफ औरतें हैं, ये बदमाश और बुरी औरतें नहीं हैं, उनको सताया नहीं जाएगा। जिनसी जज्बा हर एक शख्स में, बहुत से बदमाश लोग हैं। इस्लाम चाहता है कि एक औरत की इज्जत पर कोई धब्बा नहीं आए और कोई शख्स अपनी मैली निगाहों से उसे देखे तक नहीं, तो इज्जत वक़ार के साथ बाहर जाना और बाहर के काम अंजाम देना ये ज़रूरी है, वरना घर में बैठे रहना चाहिए। उसी तरीके से ये भी बताया गया कि तुम्हारे सीनों पर दुपट्टे पड़े रहने चाहिए। एक मर्द अट्रैक्ट होता है औरत की तरफ, उसके चेहरे से भी होता है, उसके मुख्तलिफ आज़ा से भी होता है। इसीलिए कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने हुक्मन ये बात बताई कि औरतें अपने सीनों को, अपने सर वगैरह को ढांक के रखें ताकि दूसरे लोग जो हैं वो अट्रैक्ट नहीं हों, उनके दिलों में गलत ख्याल ना पैदा हों। फिर ये भी बताया गया कुरान मजीद में कि दबी ज़ुबान से बातें, मीठे आवाज़ से, नखरों के साथ बात मत करो। इससे होगा ये कि जो दिल की खराबी मुब्तला शख्स है वो तुमसे कुछ उम्मीदें वाबस्ता कर लेगा। लेकिन आज क्या हो रहा है, आज हमारे कॉरपोरेट सेक्शन के लोग जो चीज़ें मुख्तलिफ प्रोड्यूस करते हैं, आज वो चीज़ों को प्रमोट करने के लिए, साबुनों को प्रमोट करने के लिए, फैशन को प्रमोट करने के लिए और फैशन की चीज़ों को प्रमोट करने के लिए इस तरह की चीज़ों को वो ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। इसकी वजह से खराबियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही हैं। तो मोहतरम ख़वातीन हज़रात, ये आपकी और हमारी ज़िम्मेदारी है। हम जिस मुल्क में भी रहते हों, मुसलमानों की भी ज़िम्मेदारी है, हिंदुओं की ज़िम्मेदारी है, कोई एक समाज ख़राब नहीं होने पाए कि हम ये जो पाकीज़ा जज्बात हैं मर्दों और औरतों के दरमियान उनको बरकरार रखें, बेहियाई नहीं आए, बदकारी नहीं आए, जिना जैसे ख़राब कामों की तरफ नहीं जाए। अल्लाह ताला कहता है कि जिना
की तरह जाने से भी बचो। और ये सब जो चीज़ें हैं यानी बेहयाई, बेपर्दगी, ये सब जिना की तरफ, बदकारी की तरफ, बुराइयों की तरफ ले जाने वाली चीज़ें हैं। हमें इसका पूरा पूरा एहतमाम करना चाहिए, ख़ासकर हमारी ख़वातीन को। और जो अल्लाह से डरने वाली ख़वातीन हैं, जिनके दिलों में इस्लाम का एहतराम है, उनकी तो बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है कि वो ज़िंदगी के मुख्तलिफ मैदानों में इंसान को आगे बढ़ाने की कोशिश तो करें, लेकिन शर्म हया को बरकरार रखते हुए, अपनी इफ़्फ़त और इस्मत और अपनी इज़्ज़त की हिफाजत करते हुए उनको ये सारे के सारे काम अंजाम देने चाहिए। अल्लाह ताला हमारी और आपकी और तमाम ख़वातीन की और तमाम अहले मुल्क की इज़्ज़तों की हिफाजत फरमाए, निगहबानी फरमाए और हमें शैतान के रास्ते पर चलने से बचाए। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, व आखिरु दावाना أن الحمد لله رب العالمين